हफ्ते से खांसी चल रही है और आप सिरप बदलते जा रहे हो। सच ये है, 3 हफ्ते से ज्यादा खांसी नॉर्मल नहीं होती। ये सिर्फ इन्फेक्शन नहीं, एस्थमा, एलर्जी, एसिड रिफ्लक्स या लंग्स प्रॉब्लम का साइन हो सकती है। प्रॉब्लम ये नहीं कि खांसी है, प्रॉब्लम ये है कि हम सिर्फ दबा रहे हैं, कारण नहीं ढूंढ रहे। खांसी को आदत मत बनने दो। सोहम हॉस्पिटल में लंग इवैल्यूएशन और पल्मोनरी चेकअप कराइए। अर्ली डायग्नोसिस इक्वल्स इजी रिकवरी।